ये देखें जी, चेक करें इसकी खूबसूरती। इस सालन की बड़ा टेस्टी, बड़ा लजीज सालन बना है और इसकी खुशबू महक रही है। जब आप बनाएंगे तो इसकी खुशबू भी आपके पूरे घर में महक जाएगी। ये इतना ज़बरदस्त साग बन के तैयार होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं अल्ताज़ी फूड और मैं हूं आपके साथ आपका भाई सूफ़ी। आज आपका सूफ़ी भाई बनाने जा रहा है चिकन और सरसों का साग। अब जो सरसों का साग है ये बनाना ज़रा मुश्किल होता है, काफ़ी देर लग जाती है। आज मैं आपको बताऊंगा कि ये सरसों का साग हम फटाफट चटपट किस तरह से बनाएंगे, लेकिन ये मज़ेदार भी बहुत होगा। आसान तरीके से समझाऊंगा, सादा लफ्ज़ों में समझाऊंगा, डिटेल में समझाऊंगा, एक एक स्टेप बताऊंगा कि चिकन और सरसों का साग मज़ेदार किस्म का बनेगा कैसे। तो आपने वीडियो में एंड तक मेरे साथ रहना है। इसमें मुझे किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, आइए वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे मैंने सरसों का साग लिया है और इसको मैंने बॉईल करके आपके सामने रखा है। 2 किलो मैंने सरसों का साग लिया, 1 किलो पालक ली, मैंने इसको काट लिया। मैक्सिमम आपने भी इसको इतना काट लेना है, जितना बारीक आप काट सकते हैं उतना बारीक आप इसको काट लें। उसके बाद किया क्या कि इसको काटने के बाद धोया, धोने के बाद इसको पतीली में डाल के, पानी डाल के 15 मिनट बॉईल किया। 15 मिनट बॉईल करने के बाद हमने इसका वो पानी वेस्ट कर देना है। फिर इसको दूसरे पानी में डाल के 1 घंटे के लिए मैंने बॉईल किया और उस पानी को मैंने खुशक कर लिया। यानी पहला पानी फेंक दिया, दूसरा पानी 1 घंटा बॉईल किया और उसको मैंने खुशक कर लिया। इससे ये होगा कि जो साग होता है बाज़ औक़ात कौड़ा आ जाता है, तो उसका जो कौड़ापन होता है, कड़वाहट होती है, वो ख़त्म हो जाती है। यहाँ पे मैंने 3 पाव चिकन लिया है, 1 बड़े साइज़ का प्याज लिया है और इसको बारीक-बारीक काट लिया है, 1 मग दूध लिया है और इसमें मलाई भी मौजूद है, 2 टेबलस्पून कुटी हुई मिर्च ली है, 1.5 टेबलस्पून धनिया पाउडर है, 1 टीस्पून लाल मिर्च है, 1 टेबलस्पून नमक है, 1 टीस्पून हल्दी है और 1 टीस्पून कश्मीरी मिर्च है, 2 टमाटर हैं और टमाटरों को मैंने ग्राइंड कर लिया है। लहसुन अदरक का पेस्ट है 2 टेबलस्पून। यहाँ पे पिसा हुआ गरम मसाला है मेरे पास 1 टीस्पून। तो ये मज़ेदार किस्म की रेसिपी बनेगी कैसे, आपने वीडियो में एंड तक रहना है अपने सूफी भाई के साथ। लेकिन शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपका भाई लाता है आपके लिए रोज़ाना बड़ी ही मज़ेदार किस्म की रेसिपी। तो चलें फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने कढ़ाई में 4 चम्मच घी ले लिया है। जो साग होता है, पालक होता है, एक तो घी में पकें तो ज़्यादा टेस्टफुल होता है। आपके पास अगर ऑयल है तो आप ऑयल भी ले सकते हैं। 4 चम्मच यहाँ पे मैंने घी लिया है, क्योंकि इसमें घी ज़्यादा डलता है। यहाँ पे मैं इसमें अब प्याज शामिल कर दूंगा। जो एक प्याज मैंने काट के रखा था, बारीक बारीक मैंने इसको काटा है। अब यहाँ पे प्याज का मैं सिर्फ कच्चापन ख़त्म करूँगा। प्याज को मैंने लाइट गोल्डन भी नहीं करना, सिर्फ अभी मैं इसका कच्चापन ख़त्म करूँगा। प्याज का मैंने कच्चापन ख़त्म कर लिया है। अब इसमें मैं लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल कर दूंगा। जो 2 टेबलस्पून मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट लिया था। लहसुन अदरक के पेस्ट को मैंने 3 मिनट ऑयल में फ्राई कर लिया है। अब मैं क्या करूँगा कि इसमें 2 टेबलस्पून कुटी हुई मिर्च, 1.5 टेबलस्पून धनिया, 1 टीस्पून लाल मिर्च, 1 टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून कश्मीरी मिर्च और 1 टेबलस्पून नमक ये शामिल कर दूंगा। ये चीज़ें शामिल करके हम इसमें हल्का सा चम्मच फेरेंगे और साथ ही इसमें टमाटरों का पेस्ट शामिल कर देंगे। यहाँ पे मेरे पास 2 टमाटरों का पेस्ट है जो मैं इसमें शामिल कर रहा हूँ। टमाटरों को जब हम ग्राइंड करते हैं ना तो इसमें पानी मौजूद होता है। तो अब मैं क्या करूँगा कि टमाटरों के पेस्ट का जो पानी है ये खुशक कर लूँगा और मसाले की भुनाई कर लूँगा। भुनाई भी इसकी जल्दी हो जाएगी और टमाटरों के पेस्ट का जो पानी है चूँकि थोड़ा सा होता है, इसलिए ये पानी भी जल्दी से खुशक हो जाएगा। मसाले की भुनाई हो चुकी है और इसका पानी भी खुशक हो गया है। तकरीबन 2 मिनट लगे हैं पानी खुशक होने में भी और भुनाई होने में भी, तकरीबन 2 मिनट लगे हैं इसमें। अब इसमें मैं चिकन शामिल कर दूंगा। अब चिकन की भुनाई कर लेंगे। चिकन की भुनाई जो है वो अच्छे तरीके से करनी है, क्योंकि जितनी इसकी भुनाई अच्छे तरीके से होगी उतना ही मज़ेदार चिकन का टेस्ट आएगा। भुनाई के टाइम हमने एक ख़ास ख्याल रखना होता है कि जो हमारा मसाला है वो जले ना। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि इसमें
थोड़ा-थोड़ा हम पानी शामिल करते हैं। इस तरह से हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी शामिल करते हैं और इसकी भुनाई करते हैं। इससे ये होता है कि मसाला जो है वो ना जलता नहीं है। और अगर हमारा मसाला जल जाएगा तो फिर क्या होगा कि हंडी में सालन में एक कोड़ापन आएगा या फिर वो काली पड़ जाती है ना, ब्लैक कलर की हो जाती है। तो इसलिए इसकी खूबसूरती के लिए और टेस्ट के लिए बड़ा ज़रूरी है कि हमारा जो मसाला है वो जले ना। इसी तरह हम इस पे थोड़ा-थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसकी भुनाई करेंगे। चिकन की मैंने 5 मिनट भुनाई कर ली है। 5 मिनट में चिकन की भुनाई अच्छे तरीके से हो जाती है और इसमें फिर उसके बाद शान भी नहीं आती, जो अक्सर गोश्त में, चिकन में शान आती है, ये हम भुनाई के टाइम ही ख़त्म करते हैं। तो 5 मिनट मैंने इसकी अच्छे तरीके से भुनाई की है। अब मैंने चिकन को गलाना है तो इसमें मैं पानी शामिल करूँगा। मैंने इसमें टोटल 2 मग पानी शामिल किया है। ये मग, इसमें उतना ही पानी आता है जितना हमारा एक नॉर्मल शीशे का गिलास होता है, उसमें जितना पानी आता है इसमें भी उतना पानी आता है। तो आप समझ लें कि 2 गिलास मैंने इसमें पानी शामिल कर लिया है। अब इसके ऊपर मैं ढक्कन दे दूँगा और आग को नॉर्मल करूँगा, ना बहुत ज़्यादा हल्की, ना बहुत ज़्यादा तेज़। चिकन को हम गला लेंगे। चिकन गलता है तो फिर उसके बाद बताऊंगा कि नेक्स्ट स्टेप हमने क्या करना है। चिकन हमारा गल चुका है। 10 मिनट में चिकन हमारा गला है और इसका पानी भी खुश्क हो चुका है। अब इसमें मैं गरम मसाला शामिल कर दूंगा। 1 टीस्पून मेरे पास यहाँ पिसा हुआ गरम मसाला है जो मैंने इसमें डाल दिया है। गरम मसाला डालने के बाद हम इसमें चम्मच फेर लेंगे ताकि ये मिक्स हो जाए इसमें। अब इसमें मैं साग शामिल कर दूंगा। साग डालने के बाद हम इसमें अच्छी तरह से चम्मच फेरेंगे ताकि ये जो साग है, चिकन मसाला, ये सब आपस में अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। इसको मिक्स करने के बाद अब इसमें मैं 1 मग दूध शामिल कर दूंगा। दूध शामिल करने के बाद अब मैंने इसकी अच्छे तरीके से भुनाई कर लेनी है। इतनी देर हम इसकी भुनाई करेंगे कि ये जो मैंने दूध डाला है, क्योंकि ये लिक्विड होता है तो ये खुश्क हो जाएगा और इसकी भुनाई हम अच्छे तरीके से कर लेंगे। जितनी देर हम इसकी भुनाई करेंगे, साग हमारा उतना ही मज़ेदार बनेगा। इस वक़्त 10 मिनट हो चुके हैं कि मैं साग की भुनाई कर रहा हूँ, लेकिन मैंने किया क्या है कि मैंने पहले 5 मिनट चिकन डाल के इसकी भुनाई की है। फिर 5 मिनट बाद मैंने चिकन इस तरह से अलग कर लिया है और फिर 5 मिनट मैंने इसकी चिकन के बगैर भुनाई की है। यानी अभी तक मैंने टोटल इसकी 10 मिनट भुनाई की है। चिकन इसलिए अलग कर लिया है, फिर ये होगा कि चिकन हमारा जो है ना वो टूट जाएगा। इस वजह से चिकन को मैंने अलग कर लिया है। चिकन का जो टेस्ट है वो इसमें आ चुका है। चिकन की मैंने पहले भी भुनाई की थी, तो इसलिए मैंने चिकन इसमें अब निकाल लिया है। 10 मिनट हो गए हैं भुनाई करते हुए। 5 मिनट मैं इसकी और भुनाई करूँगा, यानी टोटल हम इसकी 15 मिनट भुनाई करेंगे। साग की मैंने भुनाई कर ली है। टोटल 15 मिनट मैंने इसकी भुनाई की है। अब मैं क्या करूँगा कि जो चिकन मैंने निकाला था ये दोबारा इसमें शामिल कर दूँगा। चिकन शामिल करने के बाद चम्मच फेर लेंगे हल्का सा। ये देखें माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कितना ज़बरदस्त साग बनकर तैयार हुआ है। ये चेक करें जी, अल्हम्दुलिल्लाह कितना ज़बरदस्त चिकन और साग बनकर तैयार हुआ है। ये देखें जी, चेक करें इसकी खूबसूरती इस सालन की। बड़ा टेस्टी, बड़ा लजीज सालन बना है और इसकी खुशबू महक रही है। जब आप बनाएंगे तो इसकी खुशबू भी आपके पूरे घर में महक जाएगी। ये इतना ज़बरदस्त साग बन के तैयार होता है। ये देखें जी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कितना ज़बरदस्त साग और चिकन बनकर तैयार हुआ है। सरसों का साग और चिकन का ये कॉम्बिनेशन अपने सूफी भाई के कहने पे इस तरह से बनाएं, ट्राई करें, खाएं तो यकीन करें मज़ा आएगा, चस आएगी, स्वाद आएगा। इतनी मज़ेदार ये रेसिपी बनती है। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती राय का भी ज़रूर कीजिएगा। अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अपने सूफी भाई को इजाज़त दीजिए। फिर मिलेंगे एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।